आज हम लोग आए हैं जव्हार के खुकार जंगलों में दादर-कोपरा पे। मैं और मेरे साथ एक थॉर सायरा जराने और पीछे हमारे दो और लड़के, नाम कह रहा नीलेश और अमर। और हम लोग जा रहे हैं हमारे बाकी के क्रू मेंबर को ढूंढने। पता नहीं हम लोग कहाँ थे, रोड में छोड़ के किधर चले गए। डर लग रहा है भाई इधर बहुत। और थॉर यहाँ पे अलग एंगल रिकॉर्ड करते हुए। किलोमीटर बाइक राइड करने के बाद एंड 2-3 किलोमीटर उसके बाद एक स्पॉट पे रुकने के बाद 2-3 किलोमीटर अंदर चलने के बाद पूरे बॉडी पे टायर्डनेस है और अपने सामने ऐसा नज़र आओ, एक बार नज़ारा देख लीजिएगा और आपके सामने ऐसा नज़ारा हो भाई दिल खुश हो जाता है। 1 मिनट रुकिए, थोड़ा नीचे उतरना है, एकदम दिल खुश हो जाता है। सच में मेरा पूरा टायर्डनेस खत्म हो गया, खत्म मानो खत्म। क्योंकि ये जो सीन है मतलब ऐसे सीन लाइफ में कभी कभार देखने को मिलते हैं और देखने को मिलने के बाद अगर इसको रिकॉर्ड ना किया जाए मतलब कैमरा में, दिल में और दिमाग में पूरा रिकॉर्ड हो चुका है ये सीन। ओह यहाँ से क्या खतरनाक दिख रहा है वाटरफॉल यार, क्या दबदबा दिख रहा है। और रोड देखिए दबदबा पे जाने का, वाटरफॉल पे जाने के लिए रोड देखिए। हम लोग पूरा ये खड़कों में से चल चल के जा रहे हैं, पूरे पत्थरों में से चल के जा रहे हैं। और बूट्स और एक दिक्कत क्या हुई है कि मोस्ट ऑफ लोगों ने राइडिंग गेट्स पहने एंड राइडिंग शूज़ पहने और राइडिंग शूज़ पे ये पत्थरों पे चलना काफ़ी डेंजरस है। राइट नाउ दादर-कोपरा और हमारे क्रू में जो खो गए थे